नमस्कार दोस्तों वेलकम टो फोजी अड़ा यूटूब चैनल आज हम बात करेंगे स्पर्स अकाउंट के बारे में कई बार जब हम स्पर्स अकाउंट में लोगिन होते हैं तो गल्द पासवर डालने के कारण हमारा अकाउंट ब्लोक हो जाता है तो आज इस वीडियो में मै आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपना अकाउंट अनलोग कर सकते हैं तो अचलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो अब आप Spurs Portal से अपना PPO भी डाउनलोड कर सकते हैं PPO डाउनलोड कैसे करें है जानकारी लेने के लिए उपर दिये गए आइकन पर क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं Spurs अकाउंट ब्लोक होने पर आपको सब से पहले Spurs Portal के होमपेज पर विजिट करना है उसके बाद Left Upper Corner में आपको Login का Tab मिलेगा उस पर क्लिक करें जैसा कि आप Red Color में देख सकते हैं User Account is Locked Please Use Get Password for Get Password Unlocked Account to Unlocked तो इसमें हमें Unlocked Account पर क्लिक करना है जैसे ही Unlocked Account पर क्लिक करेंगे तो यह हमसे Username पूछेगा तो इसमें आप Username Enter करके Send OTP पर क्लिक करें जैसे ही आप Send OTP पर क्लिक करेंगे तो एक Pop-Up आएगा जिसमें आपको OK पर क्लिक कर देना है OK पर क्लिक करने के बाद आपके Mobile पर एक OTP आएगा Where OTP इसमें Enter करें यदि OTP नहीं आता है तो 30 सेकंड के बाद आप Recent OTP पर क्लिक करके दोबारा से OTP के लिए Request डाल सकते हैं इसके बाद Submit प्रेस करें और Last में Are You Sure You Want To Unlock The Account इसमें OK पर क्लिक करें तो इस परकार आप अपना Account Unlock कर सकते हैं Account Unlock Successfully इसके बाद OK पर क्लिक करें और आप Home Page पर फिर से Redirect हो जाएंगे तो Account Unlock होने के बाद आप दोबारा से Login कर सकते हैं इसके लिए Login Pop-Up पर अपना User Name इंटर करें तथा उसके बाद Password इंटर करें Password इंटर करने के बाद I am not a robot पर चेक करें और Login पर क्लिक करते हैं जैसे ही आप Login पर क्लिक करते हैं तो आप Spurs Portal के Home Page में Login हो जाएंगे तो इस परकार आप अपना Spurs Portal के Account को Unlock कर सकते हैं दोस्तों यदि यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे जरूर लाइक तथा शेर करें Defense Well Fair News प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें Spurs से सम्मंदित अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारी Spurs प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं जैहिन